और मन दबा दी था, क्या नाम है भाई? तू क्या कटर पटर सी करे कि पिस्टन में प्रॉब्लम है क्या है? और सुबह में लेता ही है। फंस गया जी बहुत बुरा। जाड्डा का मौसम है मेरे भाइयों, सवेरे सवेरे का। अब देखो निकलेगी नहीं, एक तरफ को लटक तो गए, निकल डालने जी पर पता नहीं लोड नहीं ठाकती होगी। टायर पटरे पड़ने वाला जो नाली में फंस रहा, तो ये भी दुर्गति हो जाए गाँवों में। अब सवेरे सवेरे बेचारा फंस के खड़ा हो गया, पता नहीं कुछ बचाया था इसने। टाटा की है मेरे भाइयों, विंगर दिखा पता नहीं कौन सी। निकल गए बस चली गई बात।